हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर गयासुद्दीन। आज हम बात करेंगे सीने में कफ क्यों जमता है। सीने में कफ जमने के कारण क्या हैं, सीने में कफ कैसे जमता है, सीने में कफ जमने से कैसे बचाव किया जा सकता है। जब आपके फेफड़ों में अधिक मात्रा में कफ या बलगम जमा हो जाता है तो मेडिकल भाषा में इसे चेस्ट कंजेशन कहा जाता है। यह स्थिति अक्सर सर्दी, जुकाम या श्वसन तंत्र में संक्रमण इत्यादि जैसे समस्याओं के कारण विकसित होते हैं। इनमें से कोई भी संक्रमण होने पर आपका शरीर अधिक मात्रा में कफ बनाने लगता है। वैसे तो कफ सामान्य रूप से शरीर में होता है, लेकिन जब आपको सर्दी, जुकाम, फ्लू इत्यादि हो जाता है तो ऐसी स्थिति में अधिक मात्रा में कफ बनाने लगता है और इससे आपको खांसी, छाती में कफ जमा होना और दर्द इत्यादि होने लगते हैं। यह आमतौर पर ब्रोंकाइटिस, न्यूमोनिया, अस्थमा और सिगरेट पीने से या एलर्जी के कारण होता है। सीने में कफ जमने के लक्षण क्या हैं? जिन लोगों को छाती में कफ जमा होता है उनको आमतौर पर छाती में दर्द और गले में दर्द होने लगता है और छाती में भारीपन महसूस होने लगता है। अगर आपके फेफड़ों में बलगम जमा हो गया है तो आपको निम्न लक्षण महसूस हो सकते हैं: सांस लेने के दौरान सीने में दर्द होना और घबराहट होना, बार बार तेज खांसी आना, सिर दर्द, सांस फूलना, कफ बनना, बहती नाक का द्रव्य पीछे गले में जमा होना, कम नींद लेने के कारण थकान महसूस होना, खांसी के साथ बलगम में खून आना। सीने में कफ क्यों बनता है? ब्रोंकाइटिस बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन से होने वाली एक समस्या है। न्यूमोनिया वायरल, बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन के कारण न्यूमोनिया हो जाता है। इस स्थिति में फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है। टीबी होने से भी कफ होता है। सिगरेट का धुआं, एलर्जी के कारण, फ्लू के कारण ब्रोंकाइटिस, टीबी, न्यूमोनिया, एसिड भाटा रोग, अस्थमा इत्यादि शामिल हैं। अगर सही समय पर इलाज नहीं हुआ तो खतरनाक भी हो सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। थैंक यू।